शहद जी। अगर तो कश्मीरी शहद मिल जाए, अच्छा। जो वैदवान लिखा हो हमारी कंपनी का, आपको अगर मिल जाता है वो तो फिर सोने पे सुहागा है जी। उसका 1 चम्मच, उसके अंदर आप डालेंगे सेंधा नमक, ठीक है, जो रॉक साल्ट होता है जी। उसके अंदर वो डालो आधा चम्मच जी। उसको मिक्स करो, धीरे धीरे चाट चाट के खाओ। अच्छा। और ऊपर से गरम गरम पानी पियो, या फिर ब्लैक टी या फिर ब्लैक कॉफी। ये फायदेमंद रहेगा। अरे क्या बात है, 5 बजे शाम को, अच्छा। या फिर सुबह दिन में, या फिर रात को बेड टाइम, जहां भी टाइम मिलता, रेशा आता है, नाक चलता है, खांसी